सब्सक्राइब माय चैनल एंड हिट द बेल आइकन ताकि आप कोई भी वीडियो मिस ना करें। हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं बाजरे की खिचड़ी, जो कि राजस्थान और हरियाणा की फेमस खिचड़ी है। तो इसके लिए हमने यहाँ पे मैंने एक बड़ा बाउल बाजरा लिया हुआ है और इसमें मैं आधा गिलास पानी डालूंगी। ये मैंने इमामदस्ते के अंदर कर लिया है और मैं इसके अंदर पानी डाल रही हूँ। इसमें मैंने एक गिलास से थोड़ा कम पानी डाला है और अब मैं इसको कूट लूँगी। जब तक ये सूखा सा नहीं हो जाता है तब तक ये कूटना है। ये देखिए, मुझे 15 से 20 मिनट हो गए इसे कूटते हुए और इसका ये छिलका इस तरीके से हट जाएगा कूटने के बाद। और इसको हम छाछ में डाल के इसको फटक देंगे। ये देखिए, मैं इसे छाछ के अंदर कर दूँगी और इसको हमारी मम्मी फटकेंगे। मुझे फटकना नहीं आता है लेकिन कम आता है। ये देखिए, इसका छिलका जितना भी है वो फटकने से बाहर निकल जाएगा। ये जो बचा हुआ पानी था मैं इसको इसके अंदर डाल दूंगी और इसे 10 मिनट के लिए भिगो के रख दूंगी। और तब तक हम अपने चूल्हे की साइड जाते हैं, आंच जलाते हैं। ये देखिए, हमने यहाँ पे 1 कटोरी चने की दाल ली है और आधी कटोरी चावल लिए हैं और इनको हम वॉश कर लेंगे। और मैंने यहाँ चूल्हे पे देगचा रख दिया है और मैं इसमें 1 लोटिया पानी डाल रही हूँ और मैं अब इनको वॉश करके इसको भी देगचे के अंदर डाल दूँगी। देखिए, हमने अच्छे से वॉश कर लिया। अब मैं इसको देगचे के अंदर डाल दूँगी। मैंने इसमें अभी 1 लोटिया पानी डाला है और मैं इसके ऊपर एक बड़ा बर्तन रख दूँगी और उसमें पानी कर दूँगी ताकि वो गर्म होता रहे और हम इसके अंदर पानी डालते रहें। इस भिगोने के अंदर पानी कर दिया है और मैं अब इस पर ढक दूँगी। साथ साथ ये भी गर्म होता रहेगा और हम जो हमने बाजरा भिगो के रखा था हम उसमें उसको कूट लेंगे थोड़ा सा और। तब तक हमारे ये दाल और चावल गल जाएंगे। हमने इसके अंदर पानी डाल दिया था, अब ये फूल गया और ये अब आसानी से कुट जाएगा। हम इसे 5 मिनट के लिए कूटेंगे। ये देखिए, हमारी दाल और चावल हल्के हल्के गल गए हैं और अब हम इन्हें थोड़ी देर और रखेंगे। तो इसके बाद हम ये बाजरा हमारा कुट गया है उसको डाल देंगे। इस बाजरे को इस बर्तन के अंदर निकाल लूँगी। और ये देखिए, जो गर्म पानी मैंने देगचे के ऊपर रखा हुआ था मैं इसको इसमें डाल रही हूँ ताकि इसमें घोल के अच्छे से डाल दूँगी ताकि हम जब इसको डालेंगे तो गांठें नहीं पड़ेंगी इसमें। ये देखिए, हमारी दाल और चावल गल गए हैं। अब हम इसके अंदर बाजरा डाल देंगे। ये देखिए, हमने इसको डाल दिया। अब ये जो बाकी का बचा हुआ पानी है मैं इसको भी इसके अंदर डाल दूंगी और इसके ऊपर और पानी रख के ढक दूंगी इसको। हम इसमें जितना हमने बाजरा लिया है उसका 3 गुना पानी इसके अंदर डालेंगे। देखिए, अब हमने बाजरा डाल दिया। अब हम इसके अंदर नमक डालेंगे। नमक हम टेस्ट अनुसार डालेंगे और अब हम इसे बीच बीच में चला के देखते रहेंगे। तो फ्रेंड्स, हमारी खिचड़ी बन चुकी है और इसको बनने में काफ़ी टाइम लगता है। इसको बनने में 30 से 40 मिनट लगती है और जितनी ये अच्छी बनती है उतनी ही बहुत टेस्टी लगती है खाने में। और ये देखिए, हमारी खिचड़ी बन चुकी है।
और ये बहुत हेल्दी होती है। सर्दियों में ही ये खिचड़ी खाई जाती है। और ये खिचड़ी मैंने इसमें कर दी है और अब मैं इसके अंदर घी डालूँगी। ये नोनी घी है, मैं नोनी घी इसके अंदर डाल रही हूँ। इसको आप नोनी घी डाल के गर्मा गर्म भी खा सकते हैं और यहाँ पे सभी कच्चा दूध डाल के खाते हैं, लेकिन मुझे दही से पसंद है। मैं दही और लस्सी के साथ खाती हूँ। वैसे अपने अपना टेस्ट है सभी का खाने के मामले में। और हमारी वीडियो को हर बार की तरह लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करें।